हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू इंडियाज़ फ्लेवर। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही स्वादिष्ट खट्टा और चटपटा आमले का अचार। यह अचार खाने में तो लाजवाब है ही, साथ ही सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद है। आमले में विटामिन सी भरपूर होता है, इसलिए यह इम्यूनिटी के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम इस अचार की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने सबसे पहले ताज़े हरे आमले लिए हैं। अब इन्हें साफ़ पानी में अच्छे से धो लेते हैं। धोते समय ध्यान रहे आमले पर लगी मिट्टी या गंदगी पूरी तरह से साफ़ हो जाए। आप चाहें तो इन्हें 5 मिनट के लिए नमक के पानी में भी डाल के रख सकते हैं। अब देखिए आमले बिल्कुल साफ़ और चमकदार हो गए हैं। इन्हें एक साफ़ कपड़े से पोंछकर सुखा लेते हैं ताकि काटते समय फिसले ना। सूखे आमले काटने में आसान होते हैं। क्योंकि हम यहाँ आमले का अचार बना रहे हैं, इसलिए आमला एकदम ड्राई होना चाहिए, उस पर बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। अब हम आमले को काटेंगे। आमले के बीच में एक सख्त बीज होता है, इसलिए हम इस बीज के चारों तरफ से स्लाइसेस में आमले को काटेंगे। चाकू को हल्का हाथ से चलाएं और इसके छोटे छोटे स्लाइसेस में काट लें। इस तरह आमले के टुकड़े करके तैयार कर लें। इन्हें आप चाहे रफली भी काट सकते हैं, क्योंकि हमें इन्हें चॉपर में चॉप करना है। इस तरह से सारे आमले कट के तैयार हैं। अब हम लेंगे एक चॉपर और उसमें डालेंगे कटे हुए आमले, कुछ लहसुन की कलियां, थोड़ा सा अदरक और हरी मिर्च। अब चॉपर का ढक्कन बंद करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ चॉपर की जगह हाथ से भी बारीक बारीक काट सकते हैं। ध्यान रखें कि चॉपिंग करते समय ज़्यादा महीन ना हो, ताकि सभी चीज़ों का टेक्सचर और फ्लेवर बना रहे। इसके लिए आप बीच बीच में ढक्कन खोलकर चेक करते रहें, कहीं आमला ज़्यादा बारीक ना हो जाए। इस तरीके से हम आमला, मिर्ची और अदरक को चॉप कर लेंगे। देखिए हमारा आमला एकदम बढ़िया चॉप हुआ है। अब लेंगे फ्राई पैन और उसमें डालेंगे सरसों का तेल। जब तेल गरम हो जाए तब हम इसमें चॉपिंग किए हुए आमला डालेंगे। अब इस आमले को 5 से 10 मिनट तक यूं चलाते हुए भून लेंगे, जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। इसे भूनते समय लगातार चलाते रहें और गैस का फ्लेम लो रखें। इसे कंटिन्यू इसी तरीके से चलाते रहें और जब 5 से 10 मिनट हो जाएं, उसके बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, राई और सौंफ, जो हमारे अचार के बेसिक मसाले होते हैं। अब हम इन सारे मसालों को आमले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे आमले का फ्लेवर और मसाले का फ्लेवर ये दोनों एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब इसे 2-3 मिनट और भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा तेल और डालेंगे और इसे यूँ कंटिन्यू चलाते हुए 4 से 5 मिनट तक भूनेंगे। लीजिए तैयार है हमारा चटपटा आमले का अचार। इसे आप पराठे, दाल, चावल या किसी भी खाने के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही देसी रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।